जने मस्ती करिए आज कोशिश में रेडी एवरीवन। आपने पपेट शो देखा है? नहीं? ठीक है, ओके। फॉर द हैंड्स एवरीवन। आज अपन एक पपेट शो देखेंगे जिसमें कौन है? टॉर्टोइस एंड रैबिट। ओके, तो क्या होता है कि ये जो टॉर्टोइस है यानी ये खरगोश और ये खरगोश और कछुआ और उनके साथ में जंगल में और भी एनिमल्स रहते हैं। तो ये सब जने कौन थे? दोस्त। ये जो खरगोश है रैबिट और टॉर्टोइस बोथ आर फ्रेंड्स। वो जंगल में आते हैं और एक दूसरे को मिलते हैं। उनके साथ में इनके और भी फ्रेंड्स हैं। सब लोग ये लोग जंगल में आते हैं, मिलते हैं, वो मस्ती करते हैं। एक दिन ये सब जने मस्ती कर रहे थे और बोलते हैं कि चलो अपन सब रेस कराते हैं। अब ये जो रैबिट और अपना टॉर्टोइस है ये लोग आपस में चक्कर देखते हैं कौन तेज दौड़ सकता है। ओके, तो वैसे तो कौन तेज दौड़ सकता है? इन दोनों में से कौन तेज दौड़ेगा? रैबिट, है ना? रैबिट को जो है अपने ऊपर बहुत प्राउड था कि मैं बहुत फास्ट दौड़ सकता हूँ। तो सब लोग डिसाइड करते हैं कि चलो ठीक है अपन करके देखते हैं। तो रैबिट और टॉर्टोइस दोनों में शर्त लगती है कि चलो अब देखते हैं कौन फर्स्ट आएगा। रैबिट को अपने पूरा क्या था? कॉन्फिडेंस, मैं ही जीतूंगा। ठीक है, मैं ही जीतूंगा। देख लेना इसके अंदर मैं ही फर्स्ट आऊंगा। सब जने बोलते हैं चलो तो करके देखते हैं। एक दिन सब जने आते हैं रेस लगाने, ठीक है? और ये तो बहुत धीरे धीरे चलता है, धीरे धीरे चलता है। तो रैबिट तो सोचता है ये रेस तो मैं ही जीतने आ रहा हूँ। और टॉर्टोइस बोलता है देखते हैं कौन जीतेगा, चलो दौड़ते हैं। और सब दौड़ लगाने के लिए आ जाते हैं। चलिए फिर जैसे ही बोलते हैं रेडी 1 2 3 तो जल्दी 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 दौड़ के बैठ जाता है पेड़ के नीचे और सोचता है कि अभी तो मेरा दोस्त जो है धीरे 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 आ रहा होगा। अभी तो उसको आएंगे तो इसको आने में बहुत देर लगेगी। तो धीरे धीरे चल रहा है तब तक मैं यहाँ पे थोड़ी देर पेड़ के नीचे सो जाता हूँ। और क्या होता है? जो रैबिट है वो ओवर कॉन्फिडेंस में वो यहाँ पे आके सो जाता है और सोता रहता है। तो मालूम नहीं पड़ता कि मुझे इतनी तेज नींद आ गई और ये सो गया। धीरे धीरे चलता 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 क्या करता है? धीरे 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 फिनिश लाइन तक पहुंचने की ट्राई करता है। धीरे धीरे चलता है, मैं भी जीतूंगा, मैं भी दौड़ूंगा, है ना? और धीरे धीरे जाता है और ये जस्ट फिनिश लाइन के पास पहुंचने वाला होता है और रैबिट भी आँख खुल जाती है और वो दिखता है ये क्या हो गया? ये तो टॉर्टोइस मेरे से आगे पहुंचने वाला है, ये जीत जाएगा। और छुट्टी देखने के रैबिट को फिर आता है, क्या होता है? कछुआ जो है फिनिश लाइन से पार हो जाता है और जो रैबिट है वो पीछे भी रह जाता है। सारे लोग हंसने लग जाते हैं। अरे तू तो हार गया, तू तो दौड़ लगा के बैठा था, इतनी जल्दी भागा।